देख सकते हो भाइयों, दोनों ट्रैक्टर पहले के हाई में हैं और ये पहले राउंड के लिए चलते हैं। और देख सकते हो भाइयों, न्यू हॉलैंड 36-30 आगे निकल चुका है और पहले राउंड के विनर जो है न्यू हॉलैंड। और भाइयों ऐसे ऐसी वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट कर दिया करो भाइयों, क्योंकि कमेंट करके हमें भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है भाइयों। और दूसरे राउंड के लिए तैयार हो चुके हैं दोनों ट्रैक्टर। और हाँ भाइयों, न्यू हॉलैंड 36-30 है और सौराज 855 है। और देख सकते हो भाइयों, 4 खड्डी छोड़ के लगा चुके हैं इनके हुक, और ये 8x8 की हैरो है। और इसके भी देख सकते हो भाइयों, तुम 4 छोड़ के लगा दिया है। और ये दूसरे राउंड के लिए तो पहले के आई मैं भाइयों, दोनों ट्रैक्टर पूरी चल रही है। भाइयों लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। तो भाइयों देख सकते हो पहले दूसरे राउंड के विनर भी भाइयों, इसकी चाल थोड़ी सी जले। और इसी के साथ नमस्कार भाइयों।